तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इस टाइम खड़ी हूँ, कम मैं आपको दिखाती हूँ। मैं इस टाइम खड़ी हूँ स्नो में और ये स्नो बिल्कुल घर में ही हो रही है। सो ये हमारे घर का फ्रंट है और यहाँ पे अभी इतनी स्नो हो चुकी है, यहाँ के लिए थोड़ी नॉर्मल है, देख सकते हैं आप। ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये स्नो है और अभी ये नॉर्मल है और यहाँ पे अभी टेम्परेचर होगा लाइक -3 और 4 और ये स्नो 2 घंटे से स्टार्ट हुई है बट अभी इतनी हो चुकी है। और ये हमारे घर का साइड वॉक है जो कि पूरा कवर हो चुका है, इसे हमें अभी साफ़ करना है क्योंकि यहाँ पे जब स्नो पड़ती है तो स्नो के मज़े लेने के साथ साथ आपको सफाई भी करनी पड़ती है। सो आप देख सकते हैं मेरे साथ कैमरा उधर करके भी कितना प्यारा व्यू है, कितना प्यारा लग रहा है सब कुछ एंड काफ़ी ठंडा भी लग रहा है। काफ़ी ठंड हो गई है और ये लाइट्स जो है मुझे लगा कि ये लाइट्स अभी दिन तो नहीं है, रात के 8-9 बज रहे हैं बट ये जो स्नो है ये स्नो का इतना यहाँ पे इफेक्ट हो रहा है कि ये लाइट्स जो है ये बिल्कुल स्नो लाइट हो गई है, ये एकदम चिट्टा वाइट जो है वो स्नो की वजह से हो गया है। और ये भालू बन के भी इसलिए आना पड़ा कि इतनी स्नो गिर रही है। तो ये सब कुछ रोड पे आप देख सकते हैं सामने पूरा कवर हो गया है और अराउंड ये 1.5 स्नो अभी इंच स्नो अभी गिर चुकी है और अभी पूरी रात ये स्नो गिरने वाली है। सो ये ब्लॉग जो है ये स्पेशली मैंने स्नो के लिए बनाया है कि मैं ये इंजॉय करूं, तो क्यों ना आप लोग भी मेरे साथ इंजॉय करें। और ये मेरा यहाँ का फर्स्ट एक्सपीरियंस है स्नो का, तो आप लोग भी मेरे साथ ये सब चीज़ें इंजॉय करें, यहाँ पे देखें। लेट्स गो। और मैंने जूते भी काफ़ी ऐसे यहाँ पे पहनने पड़ते हैं कि आप शूज़ की स्लिप ना हो जाए, तो बस वो सब चीज़ें देख के ग्लव्स पहने हैं ताकि मुझे ठंड ना लगे, क्योंकि वीडियो में ज़रूर मेरी मम्मी जी देख के सोचेंगी कि इसको ठंड लगेगी, ये बीमार होगी, बट उसके सारे अरेंजमेंट्स मैंने किए हुए हैं। ग्लव्स पहने हैं, मोटा स्वेटर पहना है, तो ताकि मैं अच्छे से स्नो एंजॉय कर सकूँ और आप लोग जो है अपने घर में बैठ के नॉर्मल कपड़ों में स्नो एंजॉय करिए मेरे साथ। और ये रोड पे आप देख सकते हैं कि काफ़ी लेयर यहाँ पे बन चुकी है और वो ट्रक देख सकते हैं सामने जो कि स्नो साफ़ करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे ये चीज़ें हर साल होती हैं तो गवर्नमेंट भी प्रिपेयर रहती है, तो उन्होंने भी रात को कि कुछ भी यहाँ का जो है ट्रैफिक है या कुछ भी अफेक्ट ना हो, लेकिन रहता ही है कि लोग बाहर नहीं निकलते हैं, लेकिन अगर निकलना चाहें तो यहाँ पे सब अरेंजमेंट्स होते हैं। यहाँ पे रोड पे जो है वो सॉल्ट डालेंगे ताकि go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in, boy.
y'all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?